हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको M6 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन में ना स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले मोबाइल फ़ोन में ये फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इस ऐप में ना नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा है ना, इसे सिलेक्ट करना है। अब इस पेज में आप नीचे आएंगे ना, तो आपको एंड्रॉयड सिस्टम इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन है, इसे सेलेक्ट करना है। ये पेज आएगा, इसे ओके करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा ये जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो मेरे बताए हुए सारे तरीके आपको यूज़ करने से आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों, मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों से वैसे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, नहीं तो अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है। ठीक है।